हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमन। आप लोगों को फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आप देख रही है हमारी और आपके चैनल टेक सुमन। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को और एक बार बताना चाहूँगा, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जो लाल कलर का बटन दिख रहा है वो आप क्लिक कीजिए। उसके बगल में जो बेल आइकन आ जाएगा उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप देख पाए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। तो अभी अभी और एक न्यू एप्लीकेशन लॉन्च हुआ है। अभी अभी तो नहीं है, कुछ टाइम पहले ही लॉन्च हुआ था। मैंने अभी तो इतना टाइम ट्यूशन में था, इसलिए मैं कुछ टाइम बाद इसको आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो उसका नाम है ABCD फ़नी साउंड। ABCD साउंड जो एप्लीकेशन था उसका ही कंपनी ने ये एप्लीकेशन लॉन्च किया है। तो इसमें कैसे रजिस्टर किया जाता है आपको दिखा दूँ। तो एप्लीकेशन का लिंक मैंने मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हुआ, आप ले सकते हो। वहाँ पे आपको रिफरल कोड भी मिल जाएगा। तो एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपके पास ओपन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो आपके पास परमिशन मांगा जाएगा, आपको परमिशन दे देना है। उसके बाद आपको सिंपली न्यू हेयर सिंगअप यहाँ पे आपको क्लिक करोगे तो एक पेज आ जाएगा। वहाँ पे आपको मोबाइल नंबर, रिफरल कोड, कन्फर्म पासवर्ड और पासवर्ड देने के बाद रजिस्टर हो जाना है। तो इसमें कैसे रजिस्टर काम किया जाता है आपको दिखा दूँ। मेरे यहाँ पर मैं खोल लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको सिंपली थ्री डॉट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे टुडे टास्क पर आपको जाना है। टुडे टास्क तो ये टास्क कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे देखिए 15 इम्प्रेशन देखना होगा आपको और एक इंस्टॉल करना है। तो आपको सिंपली यहाँ पे गो पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ए पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे एक टाइमिंग चल रहा है। यहाँ पे देखिए ये टाइमिंग जब तक चलेगा तब तक यहाँ पे रुकना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो यहाँ पे देखिए सक्सेस, ऐसे करके आपको सारे के सारे इंप्रेशन कंप्लीट कर लेना है। 15 करीब 15 यहाँ पे 15 इंप्रेशन मिला है, इसलिए आपको 15 इंप्रेशन ही कंप्लीट करना है। उसके बाद आपको एक इंस्टॉल भी करना है। 15 इंप्रेशन के बाद आपको एक इंस्टॉल करना है। तो आपको इंप्रेशन कंप्लीट, आपको जो टास्क है वो कंप्लीट हो जाएगा और आपको पेमेंट भी मिल जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो को अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो।